राहुल गांधी के लोकसभा में सोने का पोस्ट फर्जी निकला है। सोशल मीडिया पर ऐसी तस्वीरें जमकर वायरल हुई थी कि जब लोकसभा में वक्फ कानून संशोधन विधेयक पेश किया जा रहा था, राहुल गांधी अपनी सीट पर खर्राटे मार रहे थे। सत्ता पक्ष की तरफ से आवाज भी आती है, सो गए। संसदीय मंत्री किरण रिजिजू आवाज भी देते हैं, इन्हें जगाइए। किंतु अब फैक्ट चेक से खुलासा हुआ है कि सदन में टीएमसी सांसद सो गए थे और उन्हें जगाने के लिए आवाजें लगाई गई थी। इसको बताइए। आप गौर कीजिए, किरण रिजिजू उन्हें दादा कहकर भी पुकारते हैं, जो आमतौर पर बंगाली लोगों को आदर से कहा जाता है। इसलिए मैंने कहा ना दादा, आप हर समय मत बोलिए, नींद आ जाएगा आपको। किंतु शरारती तत्वों ने संसद टीवी की इस क्लिप को एडिट करके इसमें राहुल गांधी का चेहरा जोड़ दिया।